हेलो एवरीवन। तो सर्दियाँ आ गई हैं और ऐसे में छोटे बच्चों को कफ़ और कोल्ड होना आम सी बात हो जाती है। तो 0 से 2 ईयर के बच्चे काफ़ी छोटे होते हैं, ऐसे में वो छोटे बच्चों को बार बार मेडिसिन नहीं दे सकते हैं। तो मैं तो अपनी बेटी के लिए हमेशा यूज़ करती हूँ, जब भी सर्दी होता है तो ऐसे ही हर्बल टी बनाकर उसे पिला देती हूँ। ये काफ़ी ईजी होता है बनाना। मैं इसमें ली थी तुलसी के पत्ते, तुलसी की मंजरी और अदरक, दालचीनी और लौंग। ये सारे को मैंने अच्छे से कूट लिया था और कूटकर इसे गर्म पानी में 1 गिलास पानी ली थी, उसमें ये सारे मिक्सर को डाल दी थी और उसे थोड़ा-सा आप हनी ऐड कर सकते हैं या तो जैगरी पाउडर ही यूज़ कर सकते हैं थोड़ा-सा मीठा करने के लिए। फिर आप इसे बच्चों को पिला दीजिए। सच में सर्दी में बहुत रामबाण उपाय है, ट्राई एंड टेस्टेड है, आप भी यूज़ कर सकते हो। बहुत ईज़ी है, 5 मिनट में बनकर तैयार